2019 का मॉडल है ये। 2019 में मैंने ये गाड़ी ली थी और लगभग 31,378 किलोमीटर चलाने के बाद इसमें एक बहुत ही ज़्यादा वियर्ड नॉइज़ आई थी। हालांकि मैं सर्विस वगैरह तो टाइम पे करवाता ही रहता हूँ। अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता होगा कि जितनी भी सर्विसेज मैंने करवाई हैं वो सब कंपनी में ही करवाई हैं। बट स्टिल इसमें से एक वियर्ड नॉइज़ आने लगी थी इंजन से। यहाँ से कुछ कट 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 ठक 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 की आवाज़ आ रही थी, कुछ इस तरह की आप सुन सकते हैं वीडियो में। ये आप सुन रहे हो ना कैसी किट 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 की आवाज़ आ रही है, मतलब एक अजीब सी आवाज़ आ रही है। पहले ऐसी आवाज़ इसमें कभी भी नहीं आती थी। तो उसके बाद मैं लेकर के गया था सर्विस सेंटर। वहाँ उन्होंने बोला कि गाड़ी में मूवी ऑयल नहीं है, तो इस चक्कर में उन्होंने मूवी ऑयल डाल दिया था गाड़ी के अंदर। और लगभग 2260 किलोमीटर चलाने के बाद 33,638 किलोमीटर जो पूरी ऑडोमीटर की रीडिंग थी, वहाँ पर इस गाड़ी ने फिर से आवाज़ करी थी। और ये जो मूवी ऑयल यहाँ पर आप जो मूवी ऑयल होता है यहाँ पर आप देख रहे होंगे, शायद अभी दिख ना रहा हो अच्छे से, वो बिल्कुल गायब हो गया था। और वैसे तो ये गाड़ी धुआं नहीं दे रही थी, बट स्टिल उन्होंने बोला कि इसमें या तो ये जो ब्लॉक होता है पूरा ये पड़ेगा, या इसके अंदर के जो सिलेंडर के ऊपर रिंग होते हैं तो वो रिंग पड़ेंगे। तो उन्होंने रिंग डाल दिए थे। तो उसके बाद तो अभी तक कोई भी इशू नहीं आया। और आज की तारीख में जो गाड़ी है वो हमारी चल चुकी है 38,991 किलोमीटर, जो कि पिछली सर्विस से हुआ है 5,353 किलोमीटर जो हमारी गाड़ी है वो चल चुकी है रिंगो किट पड़वाने के बाद से, जो कि मैंने जनवरी फरवरी में पड़वाई थी। उसके बाद से आज मैं आपको इसकी आवाज़ सुनवाता हूँ। तो अभी जो गाड़ी की आवाज़ है वो एकदम भाई स्टॉक है। मैंने इसमें रिंग किट पड़वाया था जो यहाँ पड़ा था, और आप अभी आवाज़ सुन सकते हैं इसकी सर्विस के लिए। तो मुझे तो लगता है ठीक है। तो भाई आपने इसकी आवाज़ सुनी। अभी तो फ़िलहाल मुझे कोई भी टिक टिक की आवाज़ नहीं आ रही है। बाकी अब चलते हैं सर्विस सेंटर और करवाते हैं इसमें काम। तो मैं आपको सारा जो आइडिया है वो दे दूँगा, क्या क्या काम कितने कितने का हुआ, ठीक है। और बाकी इसका एक कंप्लीट जो वीडियो है कि भाई जब से इसने आवाज़ करना शुरू करा था तब से मैं कितनी सर्विस करवा चुका हूँ, और ये जो इशू है वो रिज़ॉल्व हुआ है नहीं हुआ है, तो वो मैं आपको अगली वीडियो में बता दूँगा, ठीक है भाई। तो फिर चलिए चलते हैं। तो गाइज़ अभी हुआ ये कि कंपनी वालों ने बोला है कि आपकी गाड़ी में जो मूवी ऑयल है वो सही निकला है, और जो हमने रिंग्स डाले थे आज से लगभग 5-7 हज़ार किलोमीटर पहले, तो वो काफ़ी सही से काम कर रहे हैं और कोई भी इशू नहीं है, ना धुआं दे रही है, ना कोई अलग सी साउंड है, कुछ भी नहीं है। तो गाड़ी अभी हमारी फटाफट से टन है बिल्कुल। बाकी आप देख सकते हैं 5,500 रुपये के आसपास की जो है वो पूरी कंप्लीट सर्विस हुई है। और ये है पूरा एस्टीमेट आपकी नज़रों के सामने। इसमें जो मोटा खर्चा हुआ है वो केवल इसमें चैन स्प्रॉकेट ख़राब हो गया था, केवल उसका खर्चा थोड़ा ज़्यादा हो गया है 2,200 रुपये के आसपास, और कुछ 300-400 रुपये लेबर चार्ज गया था, लगभग 2,500 रुपये के आसपास वो खर्चा हुआ है। बाकी जो सर्विसिंग है वो नॉर्मल है, सारे फ़िल्टर वगैरह जो पड़े वो पड़े, क्लच वायर वगैरह थी। तो ऐसी छोटी मोटी चीज़ें आप वीडियो को रोक करके देख सकते हैं, है ना भाई। तो सही है, फिर मुझे लगता है काफ़ी सही वीडियो लगी होगी आप लोगों को। तो वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।